मम्मा, ये सम करा दो ना प्लीज। सुबह तुम्हारे पापा आएंगे, तुम्हारे सारे सम सॉल्व हो जाएंगे। अभी दूध पियो। हेलो। तुम्हारे पापा अब नहीं रहे, उनकी मौत हो गई। मम्मा, ऐसे कैसे हो सकता है? आज सुबह ही तो उनसे मेरी बात हुई थी, तब तो बिल्कुल ठीक थे। तुम्हारे पापा को ट्रेन में अचानक अटैक आया। उनके दोस्त दूसरे स्टेशन से उन्हें एम्बुलेंस में ले जा रहे थे। ट्रैफिक में फंसने की वजह से एम्बुलेंस में ही उनकी मौत हो गई। मम्मा, अब मुझे कौन पढ़ाएगा? मेरे सम्स कौन सॉल्व करेगा? माँ, हमारा ध्यान कौन रखेगा? आपने देखा ना अभी अभी क्या हुआ। हमारे देश को मेट्रो ट्रेन और बुलेट ट्रेन की जरूरत तो है, लेकिन उससे कहीं ज्यादा जरूरत है कि हमारे रोजाना की ट्रेन में एक मेडिकल कोच की व्यवस्था की जाए ताकि लोग इसका लाभ उठा सकें। क्योंकि जब ऐसे हादसे होते हैं तो कई बार देखा जाता है घायलों को एम्बुलेंस में ले जाया जाता है और रास्ते में बहुत सारा ट्रैफिक होने की वजह से कईयों की जान चली जाती है। ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए हम सरकार से ये निवेदन करते हैं कि हर रोजाना की ट्रेन में एक मेडिकल कोच की व्यवस्था की जाए ताकि आम जनता उसका लाभ उठा सके। मेरी यानी वैष्णवी की तरफ से आप सबको जय हिंद, जय भारत।